गुड इवनिंग बच्चों, गुड इवनिंग टू ऑल माय नर्सिंग बच्चास, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग दीपक कुमार, गुड इवनिंग हर्षिता बेटा, गुड इवनिंग नदीम मलिक, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू, विनीत गुड इवनिंग, नरेश गुड इवनिंग, Dr. Nadeem Malik, good evening. Good evening to all the bachas who have joined me at this time of the hour, at this time of the day for this particular session. Ye jo aaj ka session hai, this is particularly for all the nursing students jinhone apna NORSET ka prelim exam clear kar liya hai and all those now who are going to appear for NORSET main exam. Nandan, good evening. I can see so familiar names na. That now I know कि कौन से मेरे nursing बच्चाज हैं and कौन से नहीं हैं, right? So I'm so sorry that I had to take your session morning 6 o'clock, but actually I was not feeling well and I'm here in Bangalore. So आज मैं बेड पे बैठ के session ले रही हूँ because यहाँ पे table के पास there is not proper light. So let us begin today's session. But before beginning today's session, I want to tell all of you that I am actually so proud of all of you. Most people don't know your story, your struggle, your hustle and your prayers. Most people don't know you are fighting a silent battle. If you don't hear this often, I just want to say that I am actually proud of all my bachas. Just keep hanging on there. All of you are going to do well. देखो हम सब को ना नहीं पता होता कि what struggles you people are facing. And what kind of problems you have and still you are just going ahead. You are moving forward. Daily you are trying to move a step closer towards your exam. And अब तो exam बहुत close आ गया है. इतनी close आने के बाद, now I just want all my nursing bachas to just hang on there. ये वो time होता है जब हम सबसे ज़्यादा anxious होते हैं, जब हम सबसे ज़्यादा stressed होते हैं. एंड हम सबसे ज्यादा गिव अप भी इसी टाइम पे करते हैं. बट आई डोंट वॉन्ट एनी वन ऑफ यू टू गिव अप. दिस इज द टाइम जब हमें अपनी हिम्मत को बांध के रखना है एंड डेली रिवाइज करना है एंड अपनी स्ट्रैटेजी को भी रिवाइज करते हुए चलना है कि अब हमारी स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए. आई विल बी टॉकिंग टू यू अबाउट योर स्ट्रैटेजी नाउ विच यू शुड बी टेकिंग इन द लास्ट 10 days. बट बिफोर दैट लेट्स स्टार्ट विथ टूडेज क्वेश्चंस. So, you know, this time, whether it was FMG exam or whether it was NEET PG exam, a lot of image-based questions were asked. बहुत सारे image-based questions इस बार आए थे, right? So, that is why for all the nursing students also, we are expecting कि NORSET में इस बार बहुत सारे image-based question आएंगे. No voice. डॉक्टर शाश्वत, आई मीन स्टूडेंट बच्चों, कांट यू गेट माई वॉइस? एम आई ऑडिबल? फर्स्ट टेल मी दिस, एम आई ऑडिबल? नो वॉइस. हाउ इज इट पॉसिबल दैट यू गेटिंग नो वॉइस? एक मिनट, क्लियर वॉइस. अच्छा, तो जिनको नहीं आ रही है प्लीज अपने हैंडसेट्स को चेक कर लो. मे बी देर इज अ प्रॉब्लम विद योर हैंडसेट. Okay, so now I am going to first discuss this image-based question with you. This question is related to fetal position. बहुत common है ये question पूछा जाता है. You have to identify the fetal position and then you have to tell me this is most commonly associated with which pelvis. So question is not about the fetal position. What you have to do is you have to identify the fetal position and इस position ये बताना है मुझे कि ये जो फीटल पोजीशन है ये कौन सी पेल्विस में मिलती है. तो सबसे पहले तो टेल मी व्हाट इज द पोजीशन शोन हियर. सबसे पहले यू पीपल आर गोइंग टू आइडेंटिफाई द पोजीशन एंड यू आर गोइंग टू टेल मी. सो आई हैव स्टार्टेड गेटिंग योर आंसर्स. विच पोजीशन इज दिस? मोस्ट ऑफ यू आर सेइंग राइट एंड आई एम सो हैप्पी. बट एक ने किसी ने गलत बोला था, राइट? एंड सो लेट मी जस्ट एक्सप्लेन क्विकली कि फीटल पोजिशन को कैसे आइडेंटिफाई करोगे. देखो जब भी क्वेश्चन फीटल पोजिशन पे आएगा, ऑल ऑफ यू
रिमेम्बर जब भी क्वेश्चन फीटल पोजिशन पे आएगा यू हैव टू फॉलो थ्री रूल्स. देखो बहुत अलग अलग आंसर दे रहे हो, अब मेरी सुन लो. राइट सो सबसे पहले तो यू हैव टू फॉलो थ्री रूल्स विच आई एम टेलिंग यू वेन एवर यू आर गेट अ क्वेश्चन ऑन फीटल पोजिशन. सबसे पहला रूल ये है कि ऑक्सीपुट को आइडेंटिफाई करो. ऑक्सीपुट हमेशा कहां मिलेगा? ऑक्सीपुट हमेशा मिलेगा पोस्टीरियर फॉन्टेनेल के पास. एंड पोस्टीरियर फॉन्टेनेल कैसा होता है? ट्रायंगुलर फॉन्टेनेल. तो फर्स्ट रूल इज कि हमें ऑक्सीपुट को आइडेंटिफाई करना है एंड ऑक्सीपुट हमेशा ट्रायंगुलर लुकिंग फॉन्टेनेल के पास होता है. सो आई हैव मार्क्ड द ऑक्सीपुट इन द इमेज. अब दिस ओवर हियर इज प्यूबिक सिम्फाइसिस, दिस ओवर हियर इज सेक्रल प्रोमोन्ट्री. तो अब ये मुझे बताओ कि ये जो ऑक्सीपुट है ये किसके पास है? ये सेक्रल प्रोमोन्ट्री के ज्यादा पास है या प्यूबिक सिम्फाइसिस के पास है? अगर ये प्यूबिक सिम्फाइसिस के पास होगा तो हम इसको बोलेंगे ऑक्सीपिटो एंटीरियर. अगर ये सेक्रल प्रोमोन्ट्री के पास होगा तो हम बोलेंगे ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर. एंड अगर ये बीच में होगा तो हम बोलेंगे ऑक्सीपिटो ट्रांसवर्स. क्योंकि ऑक्सीपुट इस इमेज में नियर टू सेक्रल प्रोमोन्ट्री है तो हम इसको बोलेंगे ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर. ठीक है, यहां तक समझ में आया? तो सबसे पहले ऑक्सीपुट को आइडेंटिफाई करो. ऑक्सीपुट को आइडेंटिफाई करने का तरीका है पोस्टीरियर फॉन्टेनेल को आइडेंटिफाई करना, फिर देखना कि ये ऑक्सीपुट ज्यादा प्यूबिक सिम्फाइसिस के पास है कि ज्यादा सेक्रल प्रोमोन्ट्री के पास है कि बीच में है. इन दिस इमेज ये ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर है क्योंकि ये सेक्रल प्रोमोन्ट्री के पास है. अब अगर ये तुम्हारा राइट हैंड है, बेटा प्लीज अंडरस्टैंड, इफ दिस इज योर राइट हैंड, अगर ऑक्सीपुट इज टूवर्ड्स योर राइट हैंड तो मदर का लेफ्ट होगा, और अगर ये ऑक्सीपुट इज टूवर्ड्स योर लेफ्ट हैंड तो मदर का राइट होगा. इस पर्टिकुलर इमेज में ये हमारे राइट हैंड की तरफ है, इट इज टूवर्ड्स योर राइट हैंड, इट इज टूवर्ड्स माय राइट हैंड, तो मदर का क्या होगा? ये लेफ्ट. सो द पोजिशन इज लेफ्ट ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर पोजिशन. हैव यू अंडरस्टूड व्हाट इज द पोजिशन? लेफ्ट ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर पोजिशन. नाउ ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर पोजिशन के ऊपर कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं. ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर पोजिशन इज मोस्ट कॉमन इन विच पेल्विस? बताओ ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर पोजिशन कौन सी पेल्विस में सबसे ज्यादा कॉमन होती है? इट इज कॉमन इन हार्ट शेप्ड पेल्विस. एंड हार्ट शेप्ड पेल्विस इज एंड्रॉइड पेल्विस. अब अगर कभी भी क्वेश्चन के आगे कुछ ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर के आगे कोई भी वर्ड आ जाए, चाहे वो डायरेक्ट आए चाहे वो परसिस्टेंट आए, तो हमारा आंसर चेंज हो जाएगा एंड हमारा आंसर क्या बन जाएगा? एंथ्रोपॉइड पेल्विस. एंथ्रोपॉइड पेल्विस. सो अगर क्वेश्चन आएगा ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर पोजिशन इज मोर कॉमन इन, योर आंसर विल बी एंड्रॉइड पेल्विस. बट अगर क्वेश्चन आएगा परसिस्टेंट ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर या डायरेक्ट ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर पोजिशन इज मोर कॉमन इन, then the answer will become anthropoid pelvis. Kathuria beta, what do you want me to repeat? Tell me, मुझे क्या repeat करना है? Pelvis repeat करना है, मुझे position कैसे identify करना है वो repeat करना है. So this session is for all the nursing students जो कि अपना NORCET का prelim clear कर चुके हैं and they have to appear for their main exams, and these are highly probable questions which are going to be asked. Okay, so beta Kathuria, understand, agar question aata hai ki occipito posterior position is most common in which type of pelvis, your answer is going to be android pelvis. बट अगर कभी भी ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर के आगे कोई भी वर्ड लग जाता है, चाहे वो परसिस्टेंट लगे चाहे वो डायरेक्ट लगे, योर आंसर चेंजेस टू एंथ्रोपॉइड पेल्विस. समझ में आया? इज दैट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? सबको समझ में आ गया? नाउ ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर में दे कैन ऑल्सो आस्क यू अबाउट डीप ट्रांसवर्स अरेस्ट. डीप ट्रांसवर्स अरेस्ट किस लेवल पे होता है? टेल मी द आंसर क्विकली.
डीप ट्रांसवर्स अरेस्ट किस लेवल पे होता है? डीप ट्रांसवर्स अरेस्ट अकर्स एट द लेवल ऑफ, अगर क्वेश्चन ये आएगा तो टेल मी एट विच पोजिशन डज डीप ट्रांसवर्स अरेस्ट अकर. एक्सलेंट नीट पीजी राखी, एक्सलेंट. डीप ट्रांसवर्स अरेस्ट अकर्स एट द लेवल ऑफ इस्टियल स्पाइन. वेरी वेरी गुड नंदन, सो प्राउड ऑफ यू बेटा. यू आर अटेंडिंग ऑल द सेशंस एंड यू आर आंसरिंग वेरी करेक्टली. डीप ट्रांसवर्स अरेस्ट अकर्स एट द लेवल ऑफ इस्टियल स्पाइन. डीप ट्रांसवर्स अरेस्ट मोस्ट कॉमनली हैपन्स इन, प्लीज अंडरस्टैंड, सारी पेल्विस में से एक पेल्विस होती है जिसकी इस्टियल स्पाइन प्रोमिनेंट होती है. वो कौन सी पेल्विस होती है? एंड्रॉइड पेल्विस. तो हमेशा डीप ट्रांसवर्स अरेस्ट कौन सी पेल्विस में मोस्ट कॉमन होगा? एंड्रॉइड पेल्विस. ठीक है, सो डीप ट्रांसवर्स अरेस्ट इज मोर कॉमन इन एंड्रॉइड पेल्विस. नाउ आंसर क्विकली, व्हाट इज द मैनेजमेंट ऑफ डीप ट्रांसवर्स अरेस्ट? व्हाट इज द मैनेजमेंट ऑफ डीप ट्रांसवर्स अरेस्ट? डीप ट्रांसवर्स अरेस्ट का मैनेजमेंट क्या होता है? डीप ट्रांसवर्स अरेस्ट का मैनेजमेंट होता है सिजेरियन सेक्शन. नहीं बेटा, आई विल जस्ट टेल यू, समझो. ऑल ऑफ यू अंडरस्टैंड, प्लीज अंडरस्टैंड दिस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. अगर क्वेश्चन आता है कि ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर का क्या मैनेजमेंट है, ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर जब भी हमें मिलता है, मैनेजमेंट इज वेट एंड वॉच. लेकिन जब वो कन्वर्ट हो जाता है इनटू डीप ट्रांसवर्स अरेस्ट, तब मैनेजमेंट इज सिजेरियन सेक्शन. क्लियर टू ऑल ऑफ यू? यस. नाउ टू मोर क्वेश्चंस, आंसर देम. फेस टू प्यूब्स डिलीवरी कौन सी पेल्विस में कॉमन होती है? शीतल बेटा, ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर में वेट एंड वॉच, डीप ट्रांसवर्स अरेस्ट में सिजेरियन सेक्शन. ठीक है, नाउ टेल मी टू क्वेश्चंस. फेस टू प्यूब्स डिलीवरी कौन सी पेल्विस में मोस्ट कॉमन होती है? फेस टू प्यूब्स डिलीवरी इज सीन इन विच पेल्विस? पूजा, आई वॉन्टेड समवन टू आंसर प्लैटिपिलॉइड, दैट इज वाई मैंने ये क्वेश्चन पूछा था. मैं चाहती थी कि कोई ना कोई इसका आंसर प्लैटिपिलॉइड बोले, बिकॉज आई वॉन्ट टू टेल यू टू क्वेश्चंस. दोनों लगते एक जैसे हैं बट डिफरेंट क्वेश्चंस हैं. अगर कोई आपसे पूछे कि फेस टू प्यूब्स डिलीवरी इज कॉमन इन विच पेल्विस, आंसर इज एंथ्रोपॉइड पेल्विस. अगर कोई पूछे फेस प्रेजेंटेशन इज कॉमन इन विच पेल्विस, देन द आंसर इज प्लैटिपिलॉइड. सो ध्यान रखोगे टू क्वेश्चंस, ध्यान रखना. फेस टू प्यूब्स डिलीवरी में द पेल्विस विच यू गेट इज एंथ्रोपॉइड पेल्विस. इट इज मोर कॉमन इन एंथ्रोपॉइड पेल्विस. लेकिन अगर क्वेश्चन आता है फेस प्रेजेंटेशन इज मोस्ट कॉमन इन विच पेल्विस, देन द आंसर इज प्लैटिपिलॉइड. सब लोग थम्स अप दिखाओ, ऑल द नर्सिंग स्टूडेंट्स हु आर हियर, थम्स अप दिखाओ अगर ये क्वेश्चन समझ में आ गया तो. शो मी अ थम्स अप क्विकली. एंड इस क्वेश्चन को कोई गलत नहीं कर आएगा. फेस टू प्यूब्स डिलीवरी पूछेंगे तो आंसर इज एंथ्रोपॉइड पेल्विस. फेस प्रेजेंटेशन पूछेंगे तो आंसर इज प्लैटिपिलॉइड पेल्विस. देखो ये ना लास्ट मिनट रिविजन सेशंस हैं, इसमें आई कांट एक्सप्लेन मच टू यू. तो अगर एक्सप्लेनेशन चाहिए सो देन यू विल हैव टू बी अ पार्ट ऑफ NNL Academy. एक्सप्लेनेशंस आई एम गोइंग टू गिव यू इन NNL Academy. ठीक, चलो. एंड आई जस्ट होप कि तुम में से किसी को भी NNL Academy ना ज्वाइन करनी पड़े. ऑल ऑफ यू क्लियर योर NORSET एग्जाम एंड देन यू टेल योर जूनियर्स कि गो एंड स्टडी फ्रॉम मैम इन NNL Academy, राइट? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन. ड्यूरिंग योर लेबर पोस्टिंग्स यू नोटिस द रेजिडेंट प्रेफर्ड मीडियोलेटरल एपिजोटमी. अच्छा, आई विल एक्सप्लेन इट अ लिटिल स्लोली. सो During your labor postings, you notice that the resident preferred mediolateral episiotomy instead of midline episiotomy. All of the following are true statements about mediolateral episiotomy.
ओवर मिड लाइन एपिजियोटमी एक्सेप्ट. तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है? क्वेश्चन सिंपल सा ये पूछ रहा है कि आपने देखा कि एक रेजिडेंट मीडियो लेटरल एपिजियोटमी लगा रहा है, राइट? नाउ द क्वेश्चन वॉन्ट्स यू टू टेल मी कि मीडियो लेटरल एपिजियोटमी के क्या एडवांटेजेस हैं या क्या ट्रू स्टेटमेंट्स हैं रिलेटेड टू मीडियो लेटरल एपिजियोटमी. ऑप्शन ए, हीलिंग इज नॉट सो गुड. सो इट इज ट्रू स्टेटमेंट अबाउट मीडियो लेटरल एपिजियोटमी ओवर मिडलाइन एपिजियोटमी एक्सेप्ट, हीलिंग इज नॉट सो गुड. ऑप्शन ए. ऑप्शन बी, चांसेस ऑफ वूंड गेपिंग इज लेस. ऑप्शन सी, डिस्पेरुनिया इज कंपैरेटिवली मोर. ऑप्शन डी, चांसेस ऑफ एक्सटेंशन इज लेस. सो ऑप्शन ए, ये गेपिंग है, राइट? ऑप्शन ए, हीलिंग इज नॉट सो गुड. ऑप्शन बी, चांसेस ऑफ वूंड गेपिंग आर लेस. ऑप्शन सी, डिस्पेरुनिया इज कंपैरेटिवली मोर. एंड ऑप्शन डी, चांसेस ऑफ एक्सटेंशन आर लेस. क्वेश्चन है ट्रू स्टेटमेंट अबाउट मीडियो लेटरल एपिजियोटमी एक्सेप्ट. ये एक्सेप्ट को मत भूलना. नाउ लेट मी क्विकली एक्सप्लेन टू यू मीडियो लेटरल एपिजियोटमी वर्सेस मीडियन एपिजियोटमी. सो दिस ओवर हियर इज द एंट्रोइटस, ये एनस है, राइट? यू ऑल नो कि एक मसल हैंग करता है एंड ये जो मसल हैंग करता है ये कौन सा मसल है? लिवेटर एनाई मसल, राइट? ये जो लिवेटर एनाई मसल के फाइबर्स होते हैं बीच में कम होते हैं, साइड्स में ज्यादा होते हैं. सो मीडियन एपिजियोटमी ये वाली एपिजियोटमी हुई, मीडियो लेटरल एपिजियोटमी ये हुई. सबसे पहले मुझे बताओ कि मीडियो लेटरल एपिजियोटमी कितने एंगल पे बनाते हैं? व्हाट इज द एंगल एट विच यू मेक मीडियो लेटरल एपिजियोटमी? एट व्हाट एंगल डू यू मेक मीडियो लेटरल एपिजियोटमी? यस, एट एन एंगल ऑफ 45 टू 60 तो रेंज है. अगर एक आंसर मार्क करना हुआ, 45 मार्क करोगे कि 60 मार्क करोगे? 60 डिग्रीज. प्लीज रिमेंबर, ऑलवेज मीडियो लेटरल एपिजियोटमी इज मेड एट एन एंगल ऑफ 60 डिग्रीज. 45 नहीं है बेटा, इट इज 60 डिग्रीज. रेंज इज 45 टू 60, बट एक आंसर अगर मार्क करना है, आंसर इज 60 डिग्रीज, राइट? नाउ जब भी हम मीडियन एपिजियोटमी देते हैं, मीडियन एपिजियोटमी में लेस मसल फाइबर्स आर कट, राइट? जबकि मीडियो लेटरल एपिजियोटमी में मोर मसल फाइबर्स आर कट. सो लेस मसल फाइबर्स आर कट इन मीडियन एपिजियोटमी, मोर मसल फाइबर्स आर कट इन मीडियो लेटरल एपिजियोटमी. तो अगर लेस मसल फाइबर्स कट हो रहे हैं मीडियन एपिजियोटमी में, तो ब्लीडिंग भी लेस होगी मीडियन में, रिपेयर भी इजी होगा, आप बहुत इजीली रिपेयर कर लोगे क्योंकि मसल फाइबर्स लेस कट हुए, हीलिंग भी बहुत क्विक होगी, लेस मसल फाइबर्स कट होंगे तो हीलिंग भी क्विक होगी, एंड गेपिंग के चांसेस लेस होंगे. Dyspareunia, that is pain after intercourse, pain at the time of intercourse. जब less muscle fibers cut होंगे तो pain भी less होगा. तो इस सब को देखते हुए लगता है कि median episiotomy बहुत अच्छी episiotomy है. But why is it कि आपके labor rooms में हमेशा medial lateral episiotomy दी जाती है? क्योंकि अगर हम careful नहीं हैं, तो ये median episiotomy अगर extend करेगी, it can involve the anal sphincter. So the chances of extension are more with median episiotomy. And agar ye episiotomy extend karegi, it will involve anal sphincter. So please understand ki aapne normal delivery ke time pe ek patient ko fecal incontinent bana diya, right? Which is a big, big complication. And agar aisa complication aapne kiya during delivery, then there is no difference between you and a dahi, right? And this is a complication which we want to avoid at all cost. That is why hum hamesha kaun si episiotomy karte hain? Mediolateral episiotomy. Mediolateral episiotomy mein more muscle fibers are cut. More muscle fibers cut honge to bleeding bhi jyada hogi, right? So
ब्लीडिंग ज्यादा होगी तो रिपेयर भी इजी नहीं होगा, रिपेयर थोड़ा सा डिफिकल्ट तो होगा, राइट? फिर हीलिंग भी क्विक नहीं होगी, हीलिंग भी स्लो होगी, गेपिंग के चांसेस ज्यादा होंगे, डिस्पेरुनिया ज्यादा होगा, लेकिन मीडियोलेटरल एपिजोटमी जितनी मर्जी एक्सटेंड हो जाए, इट कैन नेवर इन्वॉल्व एनल स्फिंक्टर, एंड चांसेस ऑफ एक्सटेंशन ऑफ मीडियोलेटरल एपिजोटमी आर ऑल्सो लेस. दिस इज द बिगेस्ट एडवांटेज. सो मीडियोलेटरल एपिजोटमी का एडवांटेज एक ही है कि मीडियोलेटरल एपिजोटमी चाहे जितनी मर्जी एक्सटेंड हो जाए, इट कैन नेवर इन्वॉल्व एनल स्फिंक्टर एंड चांसेस ऑफ एक्सटेंशन ऑफ मीडियोलेटरल एपिजोटमी आर लेस. सो लेट अस रीड आवर क्वेश्चन. यस, देयर विल बी मोर पेन. पंकज बेटा, देयर विल बी मोर पेन इन मीडियोलेटरल एपिजोटमी, बट पेन के लिए आप पेशेंट को सिट्स बाथ एडवाइस कर सकते हो, पेन के लिए आप उसको लोकल एनेस्थेटिक्स दे सकते हो, है ना? अगर कोई पेशेंट आपके पास आके कहे कि उसको एपिजियोटमी के बाद पेन हो रहा है, तो नेक्स्ट डे न्यूज पे आपका नाम नहीं आएगा. लेकिन अगर आपने उसकी डिलीवरी कराते समय उसके एनल स्फिंक्टर को तोड़ दिया, तो नेक्स्ट डे फॉर ऑल रॉन्ग रीजंस योर नेम विल बी ऑन द न्यूज चैनल्स, राइट? दैट इज व्हाई मीडियन एपिजियोटमी इज नॉट प्रेफर्ड, मीडियोलेटरल एपिजियोटमी इज प्रेफर्ड. Have you understood this? So see the question. Question was saying you have to tell true statement about mediolateral episiotomy except healing is not good. Yes, healing is not good in mediolateral. This is a true statement. Chances of wound gaping are less. Nahi baba. Agar muscle fibers jyada cut ho rahe hain, to chances of wound gaping will be more in mediolateral episiotomy. Dyspareunia is more, yes. Chances of extension are less, yes. But chances of wound gaping will be more in mediolateral episiotomy because more muscle fibers are being cut. So the answer to this question is option B. Now someone was saying ki hame perineal tear ki degrees puchi gayi thi. So let me revise quickly with you. डिग्रीज ऑफ पेरिनियल टीयर. फर्स्ट डिग्री पेरिनियल टीयर. फर्स्ट डिग्री पेरिनियल टीयर का मतलब है इफ ओनली विजाइनल म्यूकोसा इज टॉर्न. अगर विजाइनल म्यूकोसा टीयर हो रही है, देन इट इज कॉल्ड एज फर्स्ट डिग्री पेरिनियल टीयर. सेकेंड डिग्री पेरिनियल टीयर का मतलब है कि विजाइनल म्यूकोसा भी टीयर हो रही है प्लस विजाइनल मसल्स भी टीयर हो रही है. तो अगर मसल्स भी टीयर हो रही हैं, दैट इज सेकेंड डिग्री पेरिनियल टीयर. थर्ड डिग्री पेरिनियल टीयर का मतलब होता है जब एनल स्फिंक्टर भी टीयर हो जाए. थर्ड डिग्री का मतलब है एनल स्फिंक्टर का टीयर होना. फर्स्ट डिग्री में म्यूकोसा, सेकेंड डिग्री में म्यूकोसा प्लस मसल्स. दिस इज व्हाट आई हैव रिटन, मसल्स. फर्स्ट डिग्री में म्यूकोसा, सेकेंड डिग्री में म्यूकोसा प्लस मसल्स, थर्ड डिग्री में एनल स्फिंक्टर इज टॉर्न. थर्ड डिग्री में यू हैव ए बी एंड सी. ए का मतलब है लेस देन 50% ऑफ एक्सटर्नल एनल स्फिंक्टर टॉर्न. बी का मतलब है मोर देन 50% ऑफ एक्सटर्नल एनल स्फिंक्टर टॉर्न. सी का मतलब है इंटरनल एनल स्फिंक्टर टॉर्न. सो थर्ड डिग्री में यू हैव ए बी एंड सी. ए का मतलब लेस देन 50% ऑफ एक्सटर्नल एनल स्फिंक्टर टॉर्न. बी का मतलब मोर देन 50% ऑफ एक्सटर्नल एनल स्फिंक्टर टॉर्न. सी का मतलब इंटरनल एनल स्फिंक्टर टॉर्न. फोर्थ डिग्री पेरिनियल टीयर का मतलब है इफ अलोंग विद एनल स्फिंक्टर rectal mucosa is also torn. Rectal mucosa bhi agar tear ho gayi, that is fourth degree perineal tear, right? First degree and second degree perineal tear ko aap labor room mein repair karte ho under local anesthesia. Third degree and fourth degree perineal tear ko aap OT mein repair karte ho under general anesthesia.
ठीक है, क्लियर टू ऑल ऑफ यू? यस, ओके. नेक्स्ट क्वेश्चंस, आई विल डू मैन्यूवर्स विद यू अ लिटिल लेटर. नेक्स्ट क्वेश्चन, इन विच ऑफ द फॉलोइंग विजाइनल डिलीवरी इज नॉट पॉसिबल. ठीक है, अब इन योर नॉर्सेट एग्जाम ऑल्सो ऐसे ऑप्शंस आने लगे हैं, राइट? दे विल गिव यू 1, 2, 3, 4 एंड ऑप्शंस में लिखा होगा ए बी सी डी. ए 1 and 3 ओनली, बी 1, 2 and 3 ओनली, सी 1, 2, 3 and 4 ओनली एंड डी 1 and 2 ओनली. ऐसे सो यू हैव टू टेल इन विच ऑफ द फॉलोइंग विजाइनल डिलीवरी इज नॉट पॉसिबल. ऑप्शन ए ब्रो प्रेजेंटेशन, नंबर 1 इज ब्रो प्रेजेंटेशन, नंबर 2 इज लेफ्ट मेंटो पोस्टीरियर, नंबर 3 इज फ्रैंक ब्रीच, नंबर 4 इज राइट ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर पोजिशन. अब बताओ ए बी सी एंड डी. ए इज 1 and 3 ओनली करेक्ट, बी इज 1, 2 and 3 करेक्ट, सी इज 1, 2, 3, 4 करेक्ट, डी इज 1 and 2 करेक्ट. ए बी सी या डी? Most of you have started giving me your answers and I can see you are confused between option B and option D. तो सबसे पहले tell me bro presentation में क्या करते हैं? Bro presentation में क्या करोगे? Normal delivery या cesarean section? बताओ bro presentation में क्या करते हैं? Normal vaginal delivery या cesarean section? Tell me first about bro quickly. ब्रो प्रेजेंटेशन में विजाइनल डिलीवरी कराओगे कि सिजेरियन कराओगे? मोस्ट ऑफ यू आर सेइंग करेक्टली कि ब्रो में हम क्या कराते हैं? सिजेरियन कराते हैं. अब आई वांट ऑल ऑफ यू टू राइट डाउन इन योर नोट्स, टोटल 3 ऐसी प्रेजेंटेशंस होती हैं जहां पे आपको सिजेरियन ही करना है. ब्रो, ट्रांसवर्स लाए एंड फेस में मेंटो पोस्टीरियर. राइट दिस डाउन. 3 ऐसी कंडीशंस जहां पे आपको सिजेरियन ही करना है. व्हाट आर दोज 3 कंडीशंस? नंबर 1 ब्रो, नंबर 2 ट्रांसवर्स लाई एंड नंबर 3 फेस में मेंटो पोस्टीरियर. राइट, ब्रो, ट्रांसवर्स लाई, मेंटो पोस्टीरियर. ये 3 ऐसी कंडीशंस हैं जहां पे सिजेरियन ही करना होता है. तो आई एम रिपीटिंग, कौन सी 3 ऐसी कंडीशंस होती हैं? ब्रो में हमेशा सिजेरियन, ट्रांसवर्स लाई में सिजेरियन एंड मेंटो पोस्टीरियर में सिजेरियन. नाउ ब्रीच में ऐसी कौन सी कंडीशंस होती हैं जब सिजेरियन करते हो? ब्रीच में अगर फुटलिंग मिलेगा तो सिजेरियन करोगे, अगर नी मिलेगा तो सिजेरियन करोगे, एंड अगर स्टार गेजर ब्रीच मिलेगा तो सिजेरियन करोगे. राइट, अब यहां पे क्वेश्चन क्या पूछा गया? यू हैव टू चूज इन विच ऑफ द फॉलोइंग विजाइनल डिलीवरी इज नॉट पॉसिबल. सो ब्रो में विजाइनल डिलीवरी नॉट पॉसिबल, दिस इज द आंसर. मेंटो पोस्टीरियर में विजाइनल डिलीवरी नॉट पॉसिबल. फ्रैंक ब्रीच में विजाइनल डिलीवरी इज पॉसिबल, सो दैट इज नॉट द आंसर. राइट ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर, ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर में हमेशा विजाइनल डिलीवरी इज पॉसिबल. सो द आंसर हियर हैज टू बी 1 and 2, एंड 1 and 2 किस में दिया है? ऑप्शन डी में दिया है. हैव यू अंडरस्टूड? सो कहां सिजेरियन करते हैं? सिजेरियन हमेशा करते हैं ब्रो में, ट्रांसवर्स लाई में, मेंटो पोस्टीरियर में. देन इन केस ऑफ ब्रीच, फुटलिंग में, नी में एंड स्टार गेजर ब्रीच में. ठीक, दीज आर द कंडीशंस वेयर यू हैव टू डू अ सिजेरियन सेक्शन. मेंटो एंटीरियर में प्लीज रिमेंबर यू हैव टू गो फॉर विजाइनल डिलीवरी. तो फेस में ईदर द चिन कैन बी एंटीरियर और चिन कैन बी पोस्टीरियर. अगर फेस में चिन एंटीरियर है, मेंटो एंटीरियर है तो विजाइनल डिलीवरी, मेंटो पोस्टीरियर है तो सिजेरियन सेक्शन. राइट, सो हैव यू ऑल अंडरस्टूड दिस आंसर एंड दिस क्वेश्चन? All of you, have you all understood this? Yes? Chalo. Next question. Signs and symptoms of rupture uterus include. Signs and symptoms of rupture uterus include. Number 1, tender abdomen.
नंबर टू फीटल टेकिकार्डिया, नंबर थ्री बैंडल्स रिंग, नंबर फोर सुपरफिशियली फेल्ट फीटल पार्ट्स, नंबर फाइव मैटर्नल टेकिकार्डिया. नंबर वन टेंडर यूट्रस, अ टेंडर अब्डोमेन. नंबर टू फीटल टेकिकार्डिया. नंबर थ्री बैंडल्स रिंग. नंबर फोर सुपरफिशियली फेल्ट. अच्छा इसको सॉरी आई जस्ट लेबल इट प्रॉपरली. ए बी सी डी बताओ. ए बी सी डी. ए बी सी और डी. टेंडर अब्डोमेन, फीटल टेकिकार्डिया, बैंडल्स रिंग एंड सुपरफिशियली फेल्ट फीटल पार्ट्स मैटर्नल टेकिकार्डिया. ए बी सी और डी. बताओ. मोस्ट ऑफ यू आर सेइंग ऑप्शन सी. नाउ प्लीज अंडरस्टैंड यूट्रस रप्चर का क्या मतलब है. यूट्रस रप्चर का मतलब है कि सारी लेयर्स ऑफ यूट्रस हैव बीन रप्चर्ड एंड क्योंकि सारी लेयर्स ऑफ यूट्रस रप्चर हो गई है सो फीटस जो है अब वो बाहर निकल आया है इन पेरिटोनियल कैविटी. अब फीटस अगर बाहर निकल आया है इन पेरिटोनियल कैविटी तो यस हमें सुपरफिशियली फेल्ट फीटल पार्ट्स मिलेंगे. जब यूट्रस रप्चर होगा तो मदर शॉक में जाएगी एंड क्योंकि मदर शॉक में जाएगी मैटर्नल टेकिकार्डिया भी मिलेगा एंड मैटर्नल हाइपोटेंशन भी मिलेगा. क्योंकि फीटस यूट्रस के बाहर आ जाएगा तो फीटस की डेथ होगी एंड उससे पहले हमें फीटल ब्रैडीकार्डिया मिलेगा, टैकीकार्डिया नहीं मिलेगा. अब्डोमेन जो है टेंडर अब्डोमेन. नाउ टेंडर अब्डोमेन प्रेजेंट होगा बिकॉज यूट्रस रप्चर हो गया है. बैंडल्स रिंग मिलता है ऑब्स्ट्रक्टेड लेबर के केस में. इट इज नेवर सीन इन केस ऑफ यूट्राइन रप्चर. सो आंसर ओवर हियर इज ऑप्शन सी 1, 4 and 5. सो यू आर गोइंग टू गेट सुपरफिशियली फेल्ट फीटल पार्ट्स, मैटर्नल टेकिकार्डिया मिलेगा. फीटस में टेकिकार्डिया नहीं मिलता. फीटस में क्या मिलेगा? ब्रैडीकार्डिया मिलेगा. तो इनिशियली फीटल हार्ट रेट कम होगी और कम होते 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 खत्म हो जाएगी. राइट. अनदर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग विच ऑल ऑफ यू हैव टू रिमेंबर, जब भी यूट्रस रप्चर होगा आप पर विजाइनली फीटल हेड को पैल्पेट नहीं कर पाओगे एंड इसके लिए द लाइन विच दे आर गोइंग टू यूज विल बी फीटल स्टेशन इज लॉस्ट. वेरी गुड किरण यादव. सो क्वेश्चन ये कहेगा कि अभी तक हमें फीटल पार्ट फीटल हेड पैल्पेबल था. फीटस हेड या तो प्लस टू स्टेशन पे मिल रहा था या प्लस थ्री स्टेशन पे मिल रहा था. अब अचानक से फीटल हेड मिल ही नहीं रहा है परविजाइनली. क्यों नहीं मिल रहा है फीटल हेड परविजाइनली? क्योंकि अब फीटस इज लाइंग इन पेरिटोनियल कैविटी. तो नीचे से परविजाइनल एग्जामिनेशन करने पे यू विल नॉट बी एबल टू फील फीटल हेड. सो फीटल स्टेशन इज लॉस्ट. क्लियर टू ऑल ऑफ यू? यस. एंड जब भी यूट्राइन रप्चर की हिस्ट्री होगी जनरली हमको क्वेश्चन क्या कहेगा? क्वेश्चन बताएगा दैट देयर इज प्रीवियस हिस्ट्री ऑफ सिजेरियन सेक्शन. सो मोस्ट ऑफ द टाइम दे आर गोइंग टू से दैट देयर इज प्रीवियस हिस्ट्री ऑफ सिजेरियन सेक्शन. क्लियर टू ऑल ऑफ यू? नाउ टेल मी, अगर प्रीवियस हिस्ट्री नहीं है सिजेरियन सेक्शन की, स्कार्ड यूट्रस नहीं है, then what is the most common cause of uterine rupture in an unscarred uterus? Uterus में कोई scar नहीं है, कोई previous surgery नहीं है, पर फिर भी uterus rupture कर रहा है, इसका most common cause क्या होता है? What is the most common cause of uterine rupture in an unscarred uterus? Most common cause is obstructed labor. Obstructed labor. Most common cause of uterine rupture in an unscarred uterus is obstructed labor. ठीक है? Now, next question. Which is that drug
विच कैन लीड टू मैक्सिमम चांसेस ऑफ यूट्राइन रप्चर. ऐसी कौन सी ड्रग होती है जिसका मैक्सिमम चांस होता है यूट्राइन रप्चर का? कौन सी ऐसी ड्रग होती है? विच ड्रग हैज मैक्सिमम चांसेस ऑफ यूट्राइन रप्चर, ऑफ लीडिंग टू यूट्राइन रप्चर? विच ड्रग? अलग अलग आंसर आ रहा है. कोई कह रहा है ऑक्सीटोसिन, कोई कह रहा है मीजोप्रोस्ट, कोई कह रहा है मिथाइल अर्गोमेट्रिन. आंसर इज मीजोप्रोस्ट. मीजोप्रोस्ट हैज मैक्सिमम चांसेस ऑफ लीडिंग टू यूट्राइन रप्चर. दैट इज व्हाई मीजोप्रोस्ट इज कॉन्ट्रा इंडिकेटेड इन प्रीवियस सिजेरियन सेक्शन पेशेंट्स. ठीक है, सो आंसर इज मीजोप्रोस्ट. प्लीज रिमेंबर द ड्रग विच इज मोस्ट कॉमनली एसोसिएटेड विद uterine rupture is mesoprost, and that is why mesoprost is contraindicated in previous cesarean section patients. Last question for the day, and is topic pe question last time bhi Norset mein aaya tha. So let me see how many of you can answer it. You have performed a forceps assisted vaginal delivery on a 20-year-old G1 at 40 weeks for maternal exhaustion. So, आपने एक फॉर्सेप्स डिलीवरी कराई. अ सेकेंड डिग्री एपिजोटमी वॉज कट टू फैसिलिटेट डिलीवरी. 8 hours आफ्टर डिलीवरी यू आर कॉल्ड टू सी द पेशेंट बिकॉज शी इज अनेबल टू वॉइड एंड शी इज कंप्लेनिंग ऑफ सिवियर पेन. तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि आपने इंस्ट्रूमेंटल डिलीवरी कराई. इंस्ट्रूमेंटल डिलीवरी के 8 hours के बाद आपको बुलाया गया बिकॉज पेशेंट इज अनेबल टू वॉइड एंड शी इज कंप्लेनिंग ऑफ सिवियर पेन. On examination, the following is seen. Examination पे ये दिख रहा है. What is the best management for this condition? तो सबसे पहले तो मुझे ये बताओ, what is your diagnosis? What is your diagnosis? Diagnosis क्या बना रहे हो? Yes, the diagnosis is vulval hematoma. Whenever your question is saying कि delivery के बाद patient is unable to pass urine and she is having severe pain, it means an image mein saaf saaf dikhaya hai ki this is a case of vulval hematoma, right? Ab vulval hematoma ka management kya hota hai? Please understand, how do you come to know ki a female has vulval hematoma? Because after delivery she will complain of severe pain, urinary retention, or there will be signs of hypovolemia. Patient shock mein jayegi jabki koi external bleeding nahi hogi. Now examination pe you are going to get fluctuant tensed tender swelling will be seen over the vulva. To is tarah ki fluctuant tensed tender swelling will be seen over the vulva. Always management of vulval hematoma is conservative management jisme aap analgesics and ice pack use karte ho. But agar patient severe pain ki complaint kare ya agar hematoma ka size increase kare या पेशेंट शॉक में जाए, तो अगर पेशेंट सिवियर पेन की कंप्लेन करे, अगर साइज ऑफ द हीमटोमा इंक्रीज करे या पेशेंट शॉक में जा रहा हो, देन यू हैव टू गो फॉर इंसिशन एंड ड्रेनेज ऑफ द हीमटोमा. यहां पे क्वेश्चन कह रहा है कि पेशेंट कंप्लेन कर रही है सिवियर पेन की. बिकॉज पेशेंट सिवियर पेन की कंप्लेन कर रही है, I am going to go for incision and evacuation of the hematoma. Clear? तो जब भी surgical management करना होता है hematoma का, surgical management is incision and evacuation. आप incision दोगे and hematoma को drain कर दोगे. अगर कोई bleeder दिख रहा है तो उसको tie कर दोगे and hematoma की cavity को भी close कर दोगे. But इतना याद रखो कि हमें incision and drainage करना है hematoma का. कब करोगे? जब पेशेंट सिवियर पेन कहेगा, या अगर साइज ऑफ द हिमाटोमा इंक्रीज करेगा, या पेशेंट शॉक में जा रहा होगा, देन यू हैव टू गो फॉर सर्जिकल मैनेजमेंट ऑफ हिमाटोमा. अदरवाइज हिमाटोमा को कंजर्वेटिवली मैनेज करते हैं विद एनाल्जेसिक्स एंड आइस पैक. ठीक बेटा, प्रायोरिटी नहीं पूछा मैंने, मैनेजमेंट पूछा है. Priority, if your patient is going into shock, always is resuscitating the patient.
राइट, जब भी पेशेंट शॉक में जा रही है, चाहे वो हीमाटोमा की पेशेंट हो, चाहे वो एंटीपार्टम हैमरेज की पेशेंट हो, चाहे वो पीपीएच की पेशेंट हो, प्रायोरिटी इज ऑलवेज स्टेबलाइजिंग द कंडीशन ऑफ द पेशेंट. एंड उसके लिए येस यू हैव टू गिव आईवी फ्लूइड्स, बट माय क्वेश्चन टू यू वाज हाउ डू यू मैनेज दिस पेशेंट. सो पेशेंट को मैनेज कैसे करोगे, इस वल्वल हीमाटोमा को मैनेज कैसे करोगे, यू आर गोइंग टू मैनेज इट बाय डूइंग इंसिशन एंड ड्रेनेज ऑफ द हीमाटोमा. अब समवन इज आस्किंग मी कौन सी आर्टरी को लाइगेट करेंगे. तो वल्वा में अगर हीमाटोमा हो रहा है तो वल्वा में क्या, वल्वा की ब्लड सप्लाई क्या होती है, पुडेंडल आर्टरी, राइट. तो जो भी आर्टरी ब्लीड कर रही है उसको लाए, उसको टाई करोगे. एंड क्योंकि वल्वा की ब्लड सप्लाई इज पुडेंडल आर्टरी, तो हम पुडेंडल आर्टरी को लाइगेट करेंगे. राइट, क्लियर टू ऑल ऑफ यू? यस. सो आई थिंक वी आर डन विथ टूडे. टूडे वी हैव डिस्कस्ड क्वाइट अ नंबर ऑफ क्वेश्चंस. सो टुमारो आई विल कम अगेन लाइव विद यू पीपल डिस्कसिंग ऑल द प्रोबेबल क्वेश्चंस. आई थिंक टुमारो ऑल्सो आई एम गोइंग टू कम लाइव एट 9:30 rather than सुबह 6 AM के. यू पीपल आर मोर एक्टिव एट 9:30 PM. सो टुमारो ऑल्सो वी आर गोइंग टू हैव अ लाइव सेशन एट 9:30 PM. ठीक है. So, see you all tomorrow. In the meantime, keep preparing for your exams. And बहुत कम दिन रह गए हैं, तो now at this point of time, focus on all high yielding points, right? I want all of you to revise image-based sessions, instruments. These are some things which have to be revised by all of you, right? Take care. See you all tomorrow.